हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। मैं काम वाम ख़त्म करके बैठ गई झूले पे। और यहाँ झूले पे बैठने के बाद चिड़िया कितनी अच्छी आवाज़ आ रही, ची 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 ची। चिड़िया बहुत सुंदर चहचहाट करती रही। मैंने सोचा इसकी वीडियो ही बना लेती हूँ, तो मैंने इसकी 2-3 वीडियो बनाई। नेचर के करीब आके बहुत मन को शांति मिलती है। ये देखिए, चिड़िया इस पेड़ पर बैठी है, लगातार बोले जा रही। मौसम बहुत अच्छा हो रहा है, अच्छी सी धूप खिली हुई है। फिर मैंने 2-3 वीडियो बना ली, लगातार कई वीडियो बनाई। ओके, बाय।